दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूँ कंपैरिजन नॉइस की जो स्मार्ट वॉच चाहिए, तीनों नई स्मार्ट वॉच चाहिए, नॉइस फिट बज, नॉइस आइकॉन 3 और नॉइस अल्ट्रा 3। तीनों स्मार्ट वॉच का कंपेयर करूंगा मैं, आपको वीडियो एंड तक देखते रहिए। ये जो है हमारा गोल शेप में आती है और ये वाली हमारी जो आती है रेक्टेंगुलर शेप में आती है और ये भी रेक्टेंगुलर शेप में आती है। इसमें दोस्तों क्या नया फीचर आया है, इसमें एक बटन भी आया और ये क्राउन बटन जो है वो चलता भी है। ये देखिए यहाँ पे इसे चेक करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पर वॉच फेस है बहुत सारे और एमोलेड डिस्प्ले है। 100 से भी ज़्यादा स्मार्ट फेस हैं आपके वॉच फेस। इसमें भी 100 से ज़्यादा वॉच फेस है, लेकिन इसकी IPS LCD डिस्प्ले है और इसकी भी एमोलेड डिस्प्ले है। तो आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में आपको कौन